का सील रिपेयरिंग देख सकते हैं सील लगा रहता है। उसके बाद ये गाड़ी को सील लगा जाता है। यहाँ कोई सा भी गाड़ी का ऑपरेटर जेसीबी का क्रेन सब सिलेंडर का सील आता है। बेयरिंग रिपेयरिंग पूरा गाड़ी वाली रिपेयरिंग होता है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर सब्सक्राइब लाइक करो कमेंट